नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल द पीसी सॉल्यूशन पे आपका स्वागत है। आप हमारे चैनल पे नए हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें। ये अपना HP का लेजर MFP 136W प्रिंटर है और इसमें ये साउंड आ रही है। जैसे ही हम ऑन करते हैं तो ये आवाज़ आ रही है इसमें। तो इसके कार्ट्रिज कवर को हम ओपन करते हैं, कार्ट्रिज को बाहर निकालते हैं। ये हमने कार्ट्रिज इसकी बाहर निकाल ली। ये इसकी 110A कार्ट्रिज है। तो बाहर निकाल के दोनों साइड के लॉक हैं, ये आराम से खोल लो। ये दोनों लॉक अपने को खोलने हैं। जैसे ही दोनों साइड के लॉक खोल लोगे उसके बाद इसके जो फ्रंट में ये लॉक दिए हुए हैं, इन लॉक को आराम से टूटेंगे, ये इनको आराम से तोड़ने हैं। प्लास्टिक लॉक हैं और इनको आराम से तोड़ दो और इसके कवर को उतार लो। ये इसकी PCR रॉड होती है और इस PCR ये यहाँ से आवाज़ आ रही है इसकी। तो दोनों साइड के लॉकों को आराम से निकाल के रख दो। ये हमने इसको ब्लेड है, इस ब्लेड को खोल लो। ये ब्लेड यहाँ से खोल लो। जो इसमें वेस्ट इंक है वो ज़्यादा जम गई है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। आवाज़ है वेस्ट इंक की होती है। तो ये वेस्ट इंक होती है और जैसे ही हम इस गेयर को घुमाते हैं तो ये आवाज़ करता है। इसको इसमें जो इंक है वो जम गई है, उसकी पपड़ी सी बन गई है और उसकी वजह से ये आवाज़ आ रही थी। इसको हम साफ़ कर देते हैं, एकदम ब्लोर मार के अच्छे से इसको साफ़ करके वापस पैक कर देते हैं। ये हमने इसको साफ़ कर दिया और पैक कर रहे हैं। इसको पैक कर दिया। अपने को ध्यान रखना है कि PCR लगाते समय जो वाइट जो साइड में लॉक दिया हुआ है, तो वाइट जो लॉक है वो गेयर की साइड होना चाहिए, वरना आपकी कार्ट्रिज प्रॉब्लम करने लग जाएगी। जो ये दोनों साइड गेयर दिए हुए हैं वाइट और ग्रीन, ये इस साइड होना चाहिए, इसी की साइड एकदम। ये दूसरा, और इसकी मेन ब्लेड को भी हम साफ़ कर देते हैं। जो डॉक्टर ब्लेड है उसे भी साफ़ कर देते हैं। तो इसको भी हमने साफ़ करने के लिए इसको खोल के और इसको आराम से साफ, जिससे कि प्रिंटिंग जो क्वालिटी है वो अपनी बेस्ट हो जाएगी। तो ये यहाँ से आराम से इसको साफ़ कर दो और लाइनर से इसके ऊपर जो इंक जमी हुई है वो उतार दो। ये हमने इसकी इंक को उतार दिया और हम इसको पैक कर देते हैं। इसको पैक कर देते हैं और दोनों साइड स्क्रू को लगा देते हैं। दोनों साइड के स्क्रू लग जाएंगे। ये स्क्रू लगा देते हैं इनको और इसके जो मेन कवर है उसको पैक कर देते हैं। दोस्तों, आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन का बटन दबा लो। तो आपको नए नए वीडियो इस चैनल पे मिलते रहेंगे। ये हमने इस कार्ट्रिज को पैक किया और प्रिंटर में डाला। अब देखते हैं इसमें आवाज़ आती है कि नहीं।
ये देखो हमारी प्रिंटर की आवाज़ एकदम स्मूथली चलने लगी, कोई आवाज़ नहीं आ रही है इसमें और अपना सॉल्यूशन हो गया। थैंक फॉर वॉचिंग वीडियो। चलाओ।